जंगल में एक काली शेर रहता था। शेर के खौफ के दम पर शेर सारे जंगल पर राज करता था। तभी वहां से एक नागिन गुजरती है जो जादुई नागिन होती है। शेर जब हिरन का शिकार करने लगता है तो नागिन आवाज कर देती है और हिरन वहां से भाग जाता है। फिर शेर नागिन को पकड़ लेता है, कहता है आपने मेरा शिकार भगाया, लेकिन शेर को ये नहीं पता था कि ये जादुई नागिन है। वो चिल्लाने लगता है, फिर नागिन उसको अपने जादू से मार देती है। ऐसे ही शॉर्ट वीडियो के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को क्लिक कर लें।